मरतदा शेर खुदा करमल करीम आपने फिर मज़ीद इसको आगे बढ़ाया कि इस रात को इबादत तो करनी ही करनी है लेकिन सुबह उठ के रोज़ा भी रखना है सिर्फ इबादत नहीं रोज़ा भी रखना है और यह भी आकाकर सलात वाम की प्यारी सुन्नत है कि पंद्रहवीं शाबान इबादत करनी है तस्बीहात करनी है इससे उफार करना है फिर टाइम निकाल के कब्रिस्तान भी जाना क्योंकि आका करीम अलैहि सलात सलाम ख़ुद भी कब्रिस्तान तशरीफ ले गए अब आका करीम अलैहि सलाम की वालदा माजदा मोमिनीन की माँ उनका मज़ार नहीं है आप सलात सलाम के बहन भाइयों की मज़ारात कुछ भी नहीं है लेकिन हुजूर पाक लही सलात सलाम फिर भी कब्रिस्तान तशरीफ ले गए वजह क्या थी जहाँ भी हो जिस जगह भी हो ये ना कहना कि यार हमारा तो कब्रिस्तान है नहीं हम क्या करने जाएं? जाएँ आकाकर मरे सलात सलाम ने बतला दिया कि जहाँ भी हो जैसे भी हो कब्रिस्तान जाना है कब्रिस्तान वालों के लिए दुआएँ मफफरत करनी है जब भी दुआ मांगनी है मोमिन का वैसे तरीक़कार का ये है कि जब भी दुआ मांगता है पहले अपने मोमिन भाइयों के लिए मांगता है फिर अपने लिए मांगता है तो कोशिश करें इस राहत में क़्याम करें कोशिश करें इस रात में कब्रिस्तान का चक्कर लगाएं चलो और कुछ ना सही इबरत लेने के लिए चले जाएं और कुछ ना सही चलो इस इस नीयत से चले जाएं कि यार हमने भी इधर जाना है और कब्रिस्तान वो वाहिद जग वाहिद जगह है कि अगर जहाँ से किसी को इबरत हासिल हो जाए कि यार हमने भी आज ढेर सारी ऐसी कब्रें हैं कि जो मिसमार हो गई ख़त्म हो गई जिनको पूछे ही कोई नहीं ख़त्म पत्नी ऊपर कितनी कितनी कब्रें बन गई हैं देखना भाइयों एक दिन हमारी भी कब्र बन जाएगी जैसे हम किसी का जनाजा पढ़ के आते हैं देखना एक दिन हमारा भी कोई जनाजा पड़ रहा होगा जैसे हम किसी की कुल खानी पर बैठ के उसके लिए ये सारे सवाब करते हैं देखना एक दिन हमारे लिए भी बंदे इकट्ठे हुए बैठे होंगे जैसे हम किसी के लिए दुआएँ मगफिरत कर रहे होते हैं वैसे एक ना एक दिन हमारे लिए भी लोग इकट्ठे होकर दुआ मगफरत कर रहे होंगे भाइयों ये दुनिया ये दुनिया के अगर छोटे से मशगले में कहीं पर कोई छोटी सी भी आफर लग जाए तो लोग भाग दौड़ के जाते हैं सारी बातें दूर की है साइड पे रखे हैं क्योंकि हमारे वहाँ तक पहुँच भी नहीं है हालात हाजरा के मुताबिक मैं आपको मिसाल दूँ कि इस वक्त मुल्क की मीशत किस मोड़ पे खड़ी हुई हर बंदे को पता है तो जहाँ पर आवाज़ लगे कि भाई फ़लां जगह पर ये चीज़ जो है वैसे आम रेट इसका ये है लेकिन एक जगह ऐसी है जहाँ पर वो आधी कीमत पर मिल रही है तो आप भागते हैं कि नहीं भागते तो यार फ़ायदा उठाए ऑफ़र मिल रही है कि एक चीज़ इतने की है लेकिन फलां जगह पर आधी कीमत पर मिल रही है तो हम भागें और हम भागते हैं और हम कोशिश करते हैं कि सबसे पहले हम वहाँ पर पहुँचें का तो ये होता है कि वो दुकान ही नहीं खुली होती हम पहले जा कर लाइनें लगा लेते हैं कि यार सबसे पहले मैं ले लूँ कहीं ख़त्म ना हो जाए तो ये तो दुनिया की आफरें हैं ये तो दुनिया के मशगले हैं जो हमें तरह तरह की चीज़ें देते हैं कभी इधर भाग रहा है बंदा कभी इधर भाग रहा है तो पूरे साल में एक रात ऐसी है जो रब तला की तरफ़ से गुनहगारों के लिए एक बहुत बड़ी ऑफर होती है और इसमें कोई लाइन वाला चक्कर नहीं है इसमें कोई ये नहीं है कि ये ख़त्म हो जाएगी इसमें कोई ये नहीं है कि एक फला मखसूस जगह पर आपने आके लेना है जहाँ मर्ज़ी बैठे हो छोटी मस्जिद है बड़ी मस्जिद है दरगाह है घर है मदरसा है दुकान है जहाँ मर्जी बैठे हुए हो इस रात से फ़ायदा उठाओ कोई मखसूस जगह नहीं है कोई मखसूस वक़्त नहीं है मगरब से लेकर तुलुए सुबह तक जितना मांग सकते हो मांगो जितना मांग सकते हो मांगो और तो रब के रहमत तो ये कह रही होती है तो हम तो माइल बकरम हैं कोई साइल ही नहीं राह दिखलाएँ किसको कोई राह रव मंजिल ही नहीं रब की रहमत तो ये आवाज़ें लगा रही होती है हम तो देने के लिए तैयार बैठे हैं कोई लेने वाला ही नहीं अब मैंने एक दो बंदों को बोला कि यार इस रात में ना डट के इबादत करना रज के इबादत करना खुल के इबादत करना सारी रात जागना उसने पता क्या बोला कि यार सारी रात इबादत करूँगा ना सुबह काम पर भी जाना यार ये दुनिया के पीछे भाग रहा तो और इतना बड़ी रात इतना बड़ा मौका तो जब मिल रहा है तो उसको गवा रहा है कि सुबह काम पे भी जाना है और भाई इस बारगाह में आकर तो बिगड़े काम सवर जाते हैं ये दुनिया के पीछे तो भाग रहा है तो उस रिजक का मुतलाशी है जिसका राजे को खुद फरमा रखा है कि आ मेरे पास मैं तुझे दूंगा सिर्फ आना नहीं सिर्फ आके बैठ जाना नहीं बल्कि सिद के दिल से मुकम्मल यकीन के साथ बैठना के इस दर पर मैं आया हूँ और इसी दर से मुझे मिलना है और यहाँ से मैं ले कर जाऊँगा और रब चला का वादा है कि जो बंदा मेरे दर पर आके इस रात मुझसे मांगेगा वो खाली झोली नहीं जाएगा यार दुनियादारों के कहने पर यकीन आ जाता है जो हो सकता है धोखा भी हो सकता है झूठ भी हो, हो सकता है कि हमसे पैसे बटोरने के लिए उन्होंने एक नया तरीक़ा इजाद कर लिया उस पर हम यकीन करके भाग निकलते हैं लेकिन ये तो बारगा वो है जहाँ पर इस तरह का जनाब ख्याल करना भी बड़ी दूर की बात है कि बंदा ख्याल करे हो सकता है ये काम ना हो ये नहीं है इस बारगा में जो भी बात है जो भी आफर है जो भी हमारे लिए रातें रखी गई हैं जो भी हमारे लिए मखसूस घड़ियाँ रखी गई हैं उसमें जो बात की गई है वो वाक़ता है हमें उससे फ़ायदा उठाना चाहिए